क्या हुआ तेरा वजह वो करम। चलो धीरे धीरे चलते रहोगे तो रोड निकल जाएगा। अच्छा स्कूटर कड़ा कड़ा गया रोड बैठे। चौक है ना इसलिए जाम लग रहा है। तो इसने ना साइड में करा हुआ है ना बीच में किया है। देख रहे पुलिस वाले भी खड़े हुए हैं। अच्छा पहली गाड़ी में आगे लेके आते हैं। सही बात है पूरा ज़्यादा ना दिखे पड़ता। बर्फ के चक्कर में महाभारत हो गए भयंकर। जाम इतना लग रहा समझ ना रहा क्या करे। यहाँ शायद निकल रहा है रास्ता। सही है फिर तो चलती पड़ी पतराती पैन तना बिजली बिजली का तारे ने पसंद मैनू अंडी बीटर दिल नाल नाली आनी ना देख के दिल तेन पता लगूगा। ओ भयंकर चढ़ाई है। कोई नहीं कोई नहीं। ये जो हल्का हल्का सुरूर है तेरी नजर का कसूर है तुम कुछ पागल बनाई। इतने जाम मिलेगा रे भाई क्योंकि इतने गाड़ी भी आनी है इतने जाम भी लगना है। 1 by 1 रोड ना हो 2 by 2 रोड है।
क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम वो इरादा। ਇੱਥੇ ਵੀ ਚੱਲੇਗੀ अल्ले कोई दिक्कत ना। उधर तो इतने कम पड़ी है बट ऊपर ज़्यादा पड़ी है। ऐसे यहाँ वाली पिंग लगी है। मैं बारिश की बोली समझता नहीं था, हवाओं से यूं मैं उलझता नहीं था, किसी ने मुझे ये कहती रही है कहीं पे रात कहीं पे रात ये आवाज़ी है, ठहर जा ये कहती रही है कहान हो गया है ये मेरा कि मैं हर जगह ढूंढे तुझे बेवजह, ये मैं हूँ यार कोई यार है मेरी तरह, कैसे हुआ तो इतना जरूरी, कैसे हुआ तो इतना जरूरी, कैसे हुआ। मैं बारिश की बारी समझता नहीं था, हवाओं से मैं उलझता नहीं था, किसी ने ये कहती रही है कहीं पे ही रात कहीं पे ये बात, यार भी ठहर जा ये कहती रही है मगर कहान हो गया है मेरा कि मेरी हर जगह ढूंढे तुझे बेवजह, ये मैं हूँ यार कोई और मेरी तरह। दिल यहीं संभल जा जरा, फिर मोहब्बत करने रुक जा जरा, फिर मोहब्बत करने चला है तू यहीं रुक जा जरा, मोहब्बत करने चला है तू भैंस की यहाँ कितना जाम लग रहा, इतना तो जाते हुए भी नहीं लगा जितना लग रहा। मैंने भी गाड़ी स्टार्ट क्यों नहीं कर गाड़ी स्टार्ट ही नहीं करनी मैंने भी। चल तू जब तक जानी यार, चल चलती कुटी बस है बस, किसी के बस में नहीं है बस, बस में नहीं है किसी के ही बस, तबश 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 टक टप टप
तेरे पतीले अनु गाड़ी इथे घुमली उर बैग कितनी फटी यहाँ कदम कदम पर लाखों हसीना जाम लगा पड़ा wash second bro बटी छोटी बटी छोटी चले रे ये जो हल्का हल्का शुरूर है बहनचोद या पुलिस वाले खड़े ये तो दूर है ये तुम्हें मुझे पागल बना लिया सारी गाड़ियां बाहर की है बहनचोद भयंकर उसको तो पहले ये जो हल्का हल्का सुरूर है तेरी नजर का कसूर है तूने मुझ पागल बना लिया हल्का शुरूर डोमिनोज जिंदगी आ रहा हूँ मैं कर लिया मुझसे दोस्ती जिंदगी आ रहा हूँ BMW X1 X1 1 2 3 4 4 3 4 1 2
मैं मेरा दिल और तुम यहाँ कैसी शरहद कैसी मजबूरियाँ अबे यार ये तो लफड़ा हो जाएगा बहन से। ये तो घमंड हो गया बहन से। अच्छा खासा चल रहे थे।